HJ न्यूज की रिपोर्ट। ज़्यादा जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम बात कर रहे हैं कुत्ते के बारे में। आजकल हर घर में कुत्ते पाले जाते हैं। कुत्ते की वफादारी के किस्से तो हम सुनते ही रहते हैं। कई कुत्तों की कीमत हजारों में होती है, कईयों की लाखों रुपए होती है। लेकिन कभी आपने सुना है कि एक कुत्ते की कीमत में एक हवाई जहाज खरीदा जा सकता है? एक कुत्ते की भी कीमत भला इतनी हो सकती है क्या? तो चलिए जानते हैं। लेकिन यह सच है, एक डॉग ऐसा है जिसका मूल्य 15 से 30 करोड़ रुपए है। इतनी बड़ी रकम से एक छोटा हवाई जहाज खरीदा जा सकता है। राजस्थान की राजधानी जयपुर के दशहरा मैदान में एक डॉग शो का आयोजन किया गया। इस आयोजन में देश विदेश की 40 ब्रीड के 200 से अधिक कुत्तों ने भाग लिया था। लेकिन सभी की नजरें तिबेतियन मस्टिफ ब्रीड के डॉग पर टिकी हुई थी। इसे चीन में ऑक्शन के जरिए खरीदा जाता है। इस तिबेतियन मस्टिफ का जितना महंगा दाम है, उतना ही इसे रखना भी महंगा है। इसे 24 घंटे एसी में रखना होता है। इसके अलावा 15 दिन में स्पा करवाना होता है। इसका खाना जर्मनी से और बादाम ईरान से मंगवाए जाते हैं। इसका साइज 32 इंच होता है और वजन करीब 70 से 80 होता है।